हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है शैलेश कुमार। आपका स्वागत है। आज हम रेफ्रिजरेटर के बारे में चर्चा करेंगे। रेफ्रिजरेटर होता क्या है और ये कैसे कार्य करता है, इसका उपयोग कहाँ कहाँ पे होता है। ठीक, तो हम स्टार्ट करते हैं। रेफ्रिजरेटर होता क्या है, किसी स्थान व वस्तु के तापमान को घटाने व आसपास के तापमान को कम बनाए रखने के लिए उस वस्तु या स्थान से ताप निष्कासन की प्रक्रिया को प्रशीतन कहते हैं। क्या कहते हैं? किसी स्थान व वस्तु का तापमान घटाने व आसपास के तापमान को कम बनाए रखने के लिए उस वस्तु या स्थान से ताप निष्कासन की प्रक्रिया को प्रशीतन कहते हैं। ठीक है, इस मतलब कि इस प्रक्रिया के दौरान होता क्या है कि जिस स्थान को हमको ठंडा करना है, ये क्या करता है, उस स्थान से ताप को निकाल करके एक स्थान से दूसरे स्थान पे स्थानांतरित करता है। इसी क्रिया को प्रशीतन कहते हैं। ठीक, अब बात करते हैं एप्लीकेशन ऑफ रेफ्रिजरेशन। प्रशीतन का उपयोग कहाँ कहाँ पे होता है। इसका उपयोग करते हैं फलों, सब्जियों, खाना पीना एवं जो पीने वाले पदार्थ होते हैं उनको ठंडा बनाए रखने के लिए। दूसरा क्या है, दुकानों एवं होटलों, रेस्टोरेंट में, और दवाइयों को, कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जिनको ठंडा रखना अति आवश्यक है, नहीं तो वो ख़राब हो जाएंगी। उनको ठंडा रखने के लिए। तीसरा क्या है, औद्योगिक स्थान पे जहाँ पे बर्फ़ बनता है, ठीक, वहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। इनमें मतलब कि जो हमारा रेफ्रिजरेटर होता है उसमें कौन कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए। ठीक, क्वालिटी की बात करते हैं। पहली क्वालिटी ये है कि उसमें जो हमारा अतितापन है, ओवर हीटिंग को न्यून रखने के लिए वाष्प की विशिष्ट ऊष्मा जो हो अधिक होनी चाहिए। उसकी जो विशिष्ट ऊष्मा हो वो अधिक होनी चाहिए। और दूसरा क्या है, प्रशीतक के जो हमारा रेफ्रिजरेटर है उसकी वाष्प चालकता जो होती है अधिक होनी चाहिए। तीसरा, वायुमंडलीय दाब पर जो हमारा रेफ्रिजरेटर होता है उसका क्वथनांक कम होना चाहिए। ठीक, जो हमारा रेफ्रिजरेटर है वायुमंडलीय दाब पर उसका क्या क्वथनांक कम होना चाहिए। ठीक, तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ सजेस्ट एंड कमेंट और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए।